आज दिन भर हमें ट्रॉली में सामान को लोड और अनलोड करने का काम करना था। तो पहले मैं अपने सोनालिका में धान से भरे ट्रॉली को फिट करवा लेता हूँ, जिसको पक्के और कच्चे रास्ते पर चलाकर खाली करने के लिए मंडी पहुँचा देता हूँ। लेकिन अभी तो हमने काम शुरू ही किया था। इसके बाद हम अपने दोनों स्वराज को लेकर ईंट के भट्ठे में आ जाते हैं, क्योंकि हमें पड़ोस के गाँव में 4000 ईंट पहुँचाने हैं। तो जब 6 लोग ट्रॉली में ईंट को लोड करना शुरू करते हैं तो 30 मिनट में एक ट्रॉली फुल हो जाता है। फिर हम निकल जाते हैं पड़ोस के गाँव, जहाँ पे हमको इन्हें खाली करना था। और ईंट को खाली करने के बाद सिर्फ एक काम और बचा था, जिसको करने के लिए जेसीबी मशीन तैयार था। तो इसीलिए मैं अपने ट्रॉली को मशीन के साइड में लगा देता हूँ और ट्रॉली को फुल लोड करा टुकड़े ईंटों को खेत से बाहर फेंक देता हूँ।